फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Oppo F25 Pro एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप जब भी कॉल करते हैं तो कॉल करते समय आवाज़ नहीं जाती है। तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं? आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि जब भी हम अपने कॉल करते हैं ना अपने फ़ोन से, तो कॉल करते समय, बात करते समय आवाज़ सामने वाले को नहीं जाती। तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है? देखिए, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में ना ये फाइल का ऐप मिल जाता है। ये फाइल का ऐप ये वाला ओपन करना है। इस ऐप के अंदर आपको ना नीचे की साइड ये ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है? अगले पेज में सबसे ऊपर इस सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। अब देखिए, इस वाले पेज में ना आपका ये सामने पेज आता है, इसमें आपको एंड्रॉइड सिस्टम पे टैप करना है। अब देखिए, आपको है ना यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है ये स्टोरेज का, स्टोरेज पे टैप करना है, ठीक है? अगले पेज में आपको नीचे क्लियर कैच पे टैप कर देना है, तो आपका ये कैच के सामने वाला डेटा 0 हो जाएगा, ठीक है ना? अब देखिए, अगला काम करना क्या है, आपको अपने फ़ोन को ना एक बार रीस्टार्ट ज़रूर कर लेना है, ठीक है? अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है। नीचे की साइड आपको जो है ना एक ऑप्शन शो होता है सॉफ्टवेयर अपडेट का, इसे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड, इंस्टॉल अगर लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना? अब देखिए, यहाँ पर आपको एक काम ये भी करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का नीचे की साइड जो माइक होता है ना, माइक को आपको हल्के हाथों से साफ कर लेना है। होता क्या है, माइक में थोड़ी बहुत धूल-मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण सामने वाले को आवाज़ नहीं जाती है कॉल के समय, ठीक है ना? तो माइक को हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है? अगला काम ये करना है कि मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं ना, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर आपको सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड एक ऑप्शन मिलता है इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट। फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। आपका ये वाला पेज आएगा ना, इसमें आपको ये इरेज ऑल डेटा का ऑप्शन टैप करना है। नीचे एक पेज आता है, इसमें आपको इरेज डेटा का ये ऑप्शन आपको टैप कर देना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फ़ोन में जो कॉल के समय आवाज़ नहीं जाती है, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले ना 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या आप अपने फ़ोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है ना? तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है?